बिरयानी किस के होती है सबसे बिरयानी बिरयानी का पता बिरयानी होता है होती है ताजा की और इसकी ताजा की और जायका की आ, सिल्वर स्पून सिल्वर स्पून तो हम खाते रहते हैं टैक्स जी ट्राई करते रहते हैं हम डिफरेंट बैंक में हिस्सा का फैमिली को लेकर आते हैं यहाँ तो घर बैठे ऑर्डर चलता है ना जो चीज़ भी आपको चाहिए

मेवे산 तो अच्छा और बत्तनिया पे वो भी अच्छी और कमाल की बात ये है कि बच्चे वही खाने खाते हैं पाकिस्तानी बजाय यहाँ के खाने खाने के उनको तो भी हाँ उनको भी वही मजे लग गए हैं पर हमारे बच्चे जो इंडियन बच्चे हैं इतने बहुत नए हमारे बच्चे भी जी पर वो नहीं खाते घर का जी वो तो यहाँ का फूड ज्यादा खाते हैं जो अच्छा नहीं है सेहत के लिए जी जी अब मैं घर वापस जा रही हूँ मुझे सब्जी मंडी से सौदा लेना था मेरा मूड बन गया सब्ज़ी मंडी जाने का ब्रैमटन जाने के बजाय अब मैं घर वापस जा रही हूँ निसी सागा अब निशी सागर से मेरा मूड बना तो फिर मैं ब्रैमटन जाऊँगी वरना फिर कल ब्रैमटन जाऊँगी इन ये रास्ते में खूबसूरत बिल्डिंगें हैं अभी बर्फ़ ही बर्फ़ है अभी बर्फ़ पिघली नहीं है पिघल रही है मई तक जाके क्लियर होती है अल्लाह की शान है पाकिस्तान जैसे खत्ते में रहते हुए अल्लाह मियाँ ने यहाँ बर्फ़ी बर्फ़िस्तान में भेजा है अब शिकवा तो कर नहीं सकते हैं इसलिए सब्र शुक्र से गुज़ारा करना है जितने दिन भी यहाँ रहना है इन जो भी रखे परवरदिगार वो सेहत तो और तंदुरुस्ती के साथ रखे किसी का मोहताज न करे पानी के गिलास के लिए भी किसी का मोहताज ना करे ना माल दुनिया से मोहताज करे ना जिसम जहाँ से मोहताज करे परवरदिगार सब के लिए मेरी यही दुआ है bossy martin लेकिन शीशे की जो बिल्डिंग्स होती हैं जिनकी काफ़ी तशहर होती है कि भाई शीशा है शीशा है मैंने यहाँ जा के देखा और ये इंतहा तकलीफ दह होती है क्योंकि सूरज का जो जितनी शवाएँ होती हैं वो सब के सब शीशे से रिफ्लेक्ट होकर घर के अंदर गर्मी को भर देती हैं तो उसकी वजह से ये रात जब होती है तो जिन घरों में एसी नहीं है उनके लिए काफ़ी मसाइल होते हैं तो मेरे तो कम से कम वो नहीं है ऐसी कोई वो कि मैं इसको फेवर दूं जी यहाँ से ले लीजिएगा लेफ्ट से हो जी इजी तो हो जाएगा, जाएगा। जी हाँ जी, पाकिस्तान में भी अब इसी का ट्रेंड चल पड़ा के यूरोपियन तर्ज की बिल्डिंग्स बनाई जाने लगी बिल्कुल उसमें क्रॉस वेंटिलेशन तक कोई वो नहीं ये हैदरी पे एक बहुत बड़ी बिल्डिंग बनाई गई उसमें कंप्यूटर मैं सीखने जाती थी इंतहाई तकलीफ़ दे बिल्डिंग थी थी बहुत खूबसूरत अब पता नहीं क्या सूरत हाल है हाले। लेकिन मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई क्योंकि क्रॉस वेंटिलेशन का कोई वहाँ पे सिस्टम था ही नहीं वो यहाँ के उसमें उन्होंने चाल तो चल ली ले लेकिन वो आराम नहीं दे सके तो मुझे अच्छा नहीं लगा क्योंकि वहाँ जितने भी तालब इम आते थे सब बोर हो जाते थे हब्स की वजह से यहाँ भी ऐसा वेदर हो जाता है कि यहाँ भी वेंटिलेशन की ज़रूरत होती है कि अच्छे से बड़े बड़े वेंटिलेटर हों लेकिन ये अच्छा नहीं है सर्दियों में तो चलो चल जाता है हर तरफ से बंद लेकिन गर्मियों में बिल्कुल नहीं चलता है सर्दियों में तो खैर एक जीरी भी खुली रहे तो नागवार गुजरती है Uh, no, uh, next, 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 next next जी डी डी टर्न लेना है ना जी अब ये हाँ अब अब जो टर्न आए उस पर लीजिएगा ये यहाँ से जी हाँ जी अब वन वन नाइन राइट जी थर्ड yeah, -left okay. लास्ट जी आगे कौन सा जी में जी सकते हैं okay.